एक दिन बारिश जोरों से हो रही थी। सारे जानवर अपने घरों में छिप गए थे, लेकिन एक छोटी बिल्ली पानी में भीग रही थी। ठंडी से कांपती बिल्ली मदद की तलाश में इधर उधर देख रही थी। तभी एक नन्हा पीला चूजा छाता लेकर आया और बिल्ली को ढक लिया। फिर उसे अपनी छोटी सी झोपड़ी में ले गया, जहां अलाव जल रहा था। बिल्ली ने चूजे की ओर देखा और आंखों से धन्यवाद कहा। उस दिन के बाद बिल्ली और चूजा एक दूसरे के सबसे अच्छे दोस्त बन गए। बारिश ने एक नई दोस्ती की कहानी लिख दी।